यूनिट जो है पैकेज एयर कंडीशन इंस्टॉलेशन कंप्लीट हुआ, ट्रांसफार्मर इसमें कनेक्ट किया गया और ट्रांसफार्मर के साथ साथ हमने 3 फेज़ कनेक्शन यहाँ से 220 सप्लाई देके 3 फेज़ कनेक्शन लिया है और ये थर्मोस्टेट ये पड़ा हुआ है, थर्मोस्टेट के साथ हमने इसको ऑन किया है। अब यूनिट जो है वो अंडर ऑब्जर्वेशन है, कूलिंग कैसा कर रहा है, डक्ट इसका क्लियर है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें हम चेक कर रहे हैं और इसके बाद फाइनली इसको बंद करेंगे और इसके बाद इसको कस्टमर को हम कह देंगे कि भाई आप अब इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरीके की वीडियो हम लोग बनाते हैं आप लोगों के लिए। हमें सब्सक्राइब करें, चैनल पर फॉलो करें, फेसबुक पर और टिकटॉक पे भी फॉलो करें और व्हाट्सएप ग्रुप हमारा लाजमी ज्वाइन करें। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।